हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपना चैनल फटाफट सीखे में। तो आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि रियलमी फ़ोन में अगर आपके भी कोई आवाज़ का इशू है, जब आप कोई मूवी या वीडियो देखते हैं तो आवाज़ आपको कम आती है, तो उसका क्या सोल्यूशन है। ठीक है, या अगर आप कोई फ़ोन पे बात करते हैं तो आपका आवाज़ उधर कम जाता है या उसका आवाज़ आपके पास कम आता है, तो उसका क्या सोल्यूशन है, मैं आपको सारा कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको जाना है सेटिंग में। तो चलिए हम सेटिंग पे क्लिक कर देंगे। सेटिंग पे जाने के बाद आपको यहाँ पे एक साउंड का ऑप्शन दिख रहा है। ठीक है, साउंड वाले ऑप्शन पे आपको चले जाना है। जो 90% इशू होता है यहाँ से ही सॉल्व हो जाता है, क्योंकि जब आप नया फ़ोन लेते हैं तो ये सारे जो सेटिंग होते हैं वो जो वॉल्यूम होता है वो कम किया होता है। यहाँ पे जैसे देखिए कॉल वॉल्यूम अभी कम किया हुआ है, इसको हम रिंग और नोटिफिकेशन वॉल्यूम सबको हम फुल कर देंगे। ठीक है, अलार्म वॉल्यूम को हम फुल कर देंगे। ठीक है, तो इस तरीके से सारे को ना आप फुल कर देना है। सारा आप जब फुल कर देंगे तो जो भी आपका जो साउंड का इशू है 90% सोल्व हो जाता है। तो दोस्तों, आप अपने फ़ोन में भी ये सेटिंग करके चेक कर सकते हैं। ठीक है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।